तो दोस्तों ये हमारी ग्लास डिस्पोजर मशीन है। ठीक है, इसमें आप हल्का फुल्का प्लेट्स धो देते हैं, वो प्लेट्स भी धो सकते हो। ठीक है, ये देखिए इसमें रिले के थ्रू जो है वायरिंग हुई है, ना कि हमारा कार्ड सिस्टम है। रिले वाली जो हमारी रहती है वो सही रहती है, अगर इसमें रिले ख़राब हो जाए या कुछ भी पार्ट्स ख़राब हो जाए तो चेंज हो सकता है। ये देखिए इसकी डिस्प्ले है, दो दो डिस्प्ले दी हुई है, सेंसर। ठीक है, फिर ये उसका पीछे मैकेनिज्म जो है वो इस प्रकार है। देखिए पानी आता है इसमें, यहाँ से केमिकल लेता है ये। ठीक है, ये इस प्रकार से है। ठीक है, इलेक्ट्रोलस की नहीं है, ये दूसरी कंपनी की है।